हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि बच्चे साउंड सुन के वॉवल्स की स्पेलिंग में कंफ्यूज ना हो और उन कैरेक्टर्स को अच्छे से लिख पाएं और बोल पाएं। शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। आप मुझे अपने व्यूज़ कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं, जिससे कि मैं अपने आपको और भी अच्छे इस तरह में टिप्स दे सकूं स्पेलिंग्स को लेके। चलिए आइए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे वॉवल ए और ई की। तो सबसे पहले मैं आपके सामने कुछ वॉवल ए के वर्ड्स को पहले क्लियर कर देना चाहती हूँ। अगर मैं पहले स्पेलिंग लेती हूँ कैन, द स्पेलिंग इज CAN। तो द वॉवल ए साउंड इज A. If I write CAN, the sound is coming can. If I'll write BAD, the sound is coming bad. If I'll write BAG, the sound is coming bag. The next spelling is jam, JAM, jam. Our last spelling is fat, FAT, fat. तो फ्रेंड्स, आपने देखा जब मैंने वॉवल ए की स्पेलिंग रीड करी तो वॉवल ए की साउंड आई थी आ, एन, एड, एग, एम, एट। जितने भी कॉन्सोनेंट्स थे मैंने उनमें एन, एड, एग, एम, एट ऐड करा तो वर्ड्स बन गए, तो उनकी साउंड ए की आई थी। ऐसे ही वॉवल ई की अगर मैं बात करूं तो कुछ अगर मैं वॉवल ई की वर्ड ऐड करती हूँ तो मैंने अगर सपोज लिखा BED तो साउंड लो हो जाएगी, ये साउंड हो जाएगी बेड। अगर मैं लिखती हूँ LEG तो ये साउंड हो जाएगी लेग। अगर मैंने लिखा MEN तो वहां हो जाएगा मैन। इफ आई राइट NET तो हो जाएगा नेट। अगर मैंने लिखा FELL तो ये हो जाएगा फेल। तो आपने इसमें नोटिस करिए कि ए मीन्स वॉवल ए मीन्स वॉवल ई। अगर मैंने लिखा MAN और MEN तो हम इसको कैसे प्रोनाउंस करेंगे? मैन, मैन। अगर मैंने लिखा BAD और BED तो वर्ड इज बैड, बेड। ऐसे ही मैंने लिखा LAD एंड द नेक्स्ट वर्ड इज LED तो वर्ड इज लैड एंड लेड। Our next word is BAG and BEG. So the difference of pronunciation is bag and beg. Our next word is PAT. It's pat, and PET, it's pet. If I'll write is PAN, the word is pan. And if I'll say PEN, the word is pen. अगर आप धीरे से ही बोलेंगे PEN पेन तो ऑटोमेटिकली बच्चा को क्लियर हो जाएगा कि वी विल राइट हियर E. इफ यू से बैग तो ए की वॉइस आएगी तो देन ही विल राइट ए वॉवल ए। तो आई होप ये आपको डिफरेंस वॉवल ए और ई का समझ में आ गया और आप इसको अपने बच्चे को अच्छे से एक्सप्लेन कर पाए। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।